हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे जिनको भी लंबे टाइम से खांसी है या सर्दी जुकाम या कुछ टाइम पहले ही स्टार्ट हुए हैं और जो भी लंबे टाइम से जितनी भी एलोपैथिक दवाइयाँ कफ सिरप खा के परेशान हो चुके हैं उनके लिए होम रेमेडी। और जो मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इसमें पहला इंग्रेडिएंट है ब्लैक पेपर, काली मिर्च। काली मिर्च में एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो हमारे सीने में जमे कफ को पिघलाने का काम करती है और जो हमारे लंग्स को भी क्लीन करती है, जिससे हमें इन्फेक्शन होने का खतरा कम हो जाता है और हमारी खांसी कम हो जाती है। इसमें दूसरा इंग्रेडिएंट है पिपली। पिपली में भी ब्रोंकियोडायलेटर और एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो हमारे जो श्वास नली है उसको क्लीन करने का काम करती है और हमारे कफ को भी पिघलाने का काम करती है और हम इससे आसानी से सांस ले पाते हैं। और जो पिपली होती है वो हमारे कफ को भी बैलेंसिंग का काम करती है। इसमें तीसरा इंग्रेडिएंट है लौंग। लौंग में भी एंटी एलर्जिक और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो हमारे थ्रोट के और लंग्स के इन्फेक्शन को कम करती हैं। अब इन तीनों इंग्रेडिएंट को आपको समान मात्रा में लेना है और इसको आपको तवे या कढ़ाई में हल्का सा गर्म कर लेना है और इसके बाद जब ये ठंडे हो जाएं तो इनको कूट के इनका बारीक पाउडर बना लेना है और इसको आपको शहद के साथ लेना है। इसको आप सुबह खाली पेट आधा चम्मच ले सकते हैं या रात को सोने के बाद भी आप इसको आधा चम्मच ले सकते हैं और जब बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो तब भी आप इसको खा सकते हैं। और ये जो होम रेमेडी है 10 साल से ऊपर के बच्चे भी इसे खा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो मेरे चैनल को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा